बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भाई खैरियत होंगे। दोस्तों मैं मोहम्मद खलील डेरा गाजी खान बात कर रहा हूँ। ये आज आप दोस्तों के लिए कुछ नई लाट लेकर आए हूँ माशाल्लाह से। आज आपको राजनपुरी गुलाबी में बकरे भी हैं और बकरे भी हैं। तो पहले मैंने लाट की वीडियो लगाई थी, दोस्त कहते हैं कि खलील भी आप जो है एक एक करके भी लाजमी दिखाया करें, और आज थोड़ी सी लाट दिखा रहा हूँ। ये कुल टोटल जो है 10 जानवरों की लाट है, 2 बकरे और 8 जो है पट्टे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से जो इनकी प्राइस है ना वो भी आप दोस्तों को बताएंगे, और इनका जो पूरी मालूमात है और इनका जो प्रॉपर फ़ायदा है और जो इनका खर्च है ना वो भी आपको बताएंगे। तो बाकी रिक्वेस्ट है, अगर आप कार्गो करवाना चाहते हैं तो कार्गो भी हमारे हाल पाकिस्तान में सर्विस अवेलेबल है। नंबर हमारे जो है स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं। तो अगर फार्म के ऊपर विज़िट करना है ना, बाकी माल ये नहीं खड़ा, माल तो हमारे पास और भी खड़ा हुआ है। आपको जिस तरह का चाहिए ना, जितना चाहिए आपको मिल जाएगा। बाकी इनकी आपको एज बताएंगे और इनका जो रेट है और आपको एक एक करके भी दिखा दूंगा। ये बेहतरीन किस्म का सेट है। इसमें जो है ना और इसमें महिला से कुछ जो है ना क्रॉस होगी और बाकी कुछ जो है ना क्रॉस होने के काबिल हैं। बाकी रेट भी अल्हम्दुलिल्लाह से इनका मुनासिब देंगे। बाकी मैं आपको इनको पीछे से भी दिखा देता हूँ। इनकी क्वालिटी आप देखें, गुलाबी सिंगू और ये बाकी ये अबलग प्रिंट में खड़ी हुई, ठीक है। इनकी भी क्वालिटी आप देखें, 2 अबलग प्रिंट में और बाकी 8 जो है ना राजनपुरी में, 2 बकरे और 8 जो है ना पट्टे माशाल्लाह से। इनकी क्वालिटी और खूबसूरती आप देख लें। और इनकी जो माशाल्लाह एज है ना 10 से 12 महीने की जानवर है माशाल्लाह से। बिल्कुल खूबसूरत चीज़ें और आउट क्लास की। इनके तोता फेस भी आपके सामने। बाकी जो इनका रेट देखें ना अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल जायज़ और मुनासिब होगा, ठीक है। ये चीज़ें आप चेक करें क्वालिटी। तो पहले मैंने लाट की वीडियो लगाई थी, तो मैंने कहा जो आपको थोड़ी सी लाट दिखा रहे हैं 10 जानवरों की। तो बाकी आपको एक एक करके दिखाएंगे ना, आपको मज़ीद सही समझ आएगी। बाकी ये इनकी क्वालिटी आप 2 बकरे और जो ना 2 बकरे और 8 पट्टे, ठीक है। ये चीज़ें आप देखिए, इसमें 3-4 जो ना क्रॉस हुई, बाकी अभी क्रॉस होने वाली है। आज ना 2500 का ना 2600 का, रेट बिल्कुल ही मुनासिब होगा, ठीक है। और बाकी ये माशाल्लाह से जो सारी लाट का रेट है ना, ये आपको फाइनली प्राइस देंगे। अगर आप दोस्त कहेंगे ना कमी पेशी करो, कमी पेशी नहीं होगी। बाकी जो इनका एक साथ रेट है ना बिल्कुल ही फाइनल आपको देंगे 16,500 के हिसाब से, 1 रुपया भी कम नहीं होगा। लेकिन 12-13 हज़ार वाली भी आप दोस्तों को मिल जाएगी, वो होती है 5 से 6 माह वाली। और ये तो क्रॉस भी हुई हुई हैं और कुछ जो ना भी होने वाली हैं। इसमें सिंगू वाली भी हैं और 1-2 मोनी भी हैं, ठीक है। ये देखिए, बाकी आपको एक एक करके दिखाएंगे ना, आपको सही माने में चीज़ समझ जाएगी। और बाकी जो माशाल्लाह से जो इनका प्रॉपर फ़ायदा ना, अगर आपने 16,500 की खरीदे, 5 से 6 हज़ार रुपये इनका खर्चा लगाएंगे, आप 40-45 हज़ार रुपये की खरीदेंगे। 6 महीने के बाद आपके ये 10 जानवर ना तो आपके 30 जानवर हो जाएंगे। 10 ये ना 8 वो जब बच्चे देंगे ना 30 जानवर हो जाएंगे माशाल्लाह से। बकरे भी आपको दे रहे हैं, लेकिन अगर आपको ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ, अगर आप 1-2 लेंगे ना उनकी प्राइस थोड़ी डिफरेंट होगी, ठीक है। बाकी मैं आपको जल्दी से एक एक करके दिखा देता हूँ, ठीक। और ये बाकी माशाल्लाह अब आपको मैं एक एक करके दिखा दूँ। तो ये नंबर 1 पे बकरा है माशाल्लाह से। लेंथ और क्वालिटी आप चेक करें। अगर आप 1-2 लेंगे ना उनकी प्राइस अलग से पड़ेगी, ठीक है। ये तो आपको लाट में दे रहे हैं। अगर अकेला लेंगे ना ये 22,000 रुपये का है, ठीक है। तो दोस्त क्या करते हैं कि आप कहते हैं कि हमें ये बकरा दे दो 16,500 में, लेकिन इस तरह नहीं होगा। अगर आप अलग से लेंगे ना उनकी प्राइस अलग से पड़ेगी, ठीक है। बाकी ये आपको 2 नंबर दिखाता हूँ, चेक। और ये बाकी माशाल्लाह 2 नंबर बकरा है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें, ये 2 नंबर पे आ रहा है माशाल्लाह से, बिल्कुल खूबसूरत। आज जो सेट दिखाना बेहतरीन सेट है और प्योर गुलाबी चीज़ें, ठीक है। अब आपको बकरे दिखा। और ये बाकी माशाल्लाह 3 नंबर पर है। इसकी भी क्वालिटी आप देखें, ये 25-25 हज़ार वाली, ये भी आपको अगर लाट में देंगे ना। ये बाकी क्वालिटी आप देखें, गुलाबी फेस में और कजली राजनपुरी। और ये क्रॉस होगी, इसकी थैली वगैरह मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये क्रॉस होगी। ये देखिए, ये इसने थैली बनानी शुरू कर दी। बाकी अब बाकी रेट जो देना बिल्कुल जायज़ और मुनासिब होगा, ठीक है मेरा भाई। ये देख लें। अब आपको मैं 3 नंबर दिखाता हूँ पार्ट। बाकी ये सेट जो दिखा रहा है हमारे से गोट फार्मिंग के लिए बरकत वाला काम भी है, और ये बेहतरीन सेट आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। और ये बाकी नंबर आ रही है 3-4 के ऊपर पट माजले। इसकी भी क्वालिटी आप देखें, बिल्कुल खूबसूरत है, बड़े साइज़ में, 10 महीने के। और ये भी क्रॉस हुई है। ऐसी ऑफ़र आपको बार बार नहीं मिलेगी, ठीक है। इसकी थैली वगैरह मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये इसने थैली बनानी शुरू कर दिया, ठीक है। ये क्रॉस हुई है। रेट जो दिया ना, अगर आप अकेली लेंगे ना तो ये आपको 22,000 की मिलेगी, ठीक है। अगर अलग से लेंगे, अगर लाड़ ख़रीदेंगे तो फिर ये आपको उसी रेट में मिलेगी, ठीक है। अब आपको मैं 5 नंबर दिखाता हूँ। और ये बाकी नंबर आ रही है 6 के ऊपर पार्टी। इसकी भी और ये बाकी नंबर आ रही है 5 के ऊपर पार्ट। इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती आप देखें। बाकी माल ये नहीं खड़ा, माल तो हमारे पास और भी खड़ा हुआ है। आज आपके लिए स्पेशली वीडियो बना रहा हूँ। दोस्त कहते हैं कि थोड़ी सी लाट दिखाओ और एक एक करके भी जानवर दिखाओ। बाकी अगर आपको फार्म पे विजिट करना है, जितना माल चाहिए, जिस तरह का चाहिए आपको मिल जाएगा। ये भी क्रॉस हो गया, 5 नंबर पे आ रही है, ठीक है। बड़े साइज़ में, कोई इसमें छोटी नहीं है, ठीक है। अब आपको मैं 6 नंबर दिखाता हूँ। और ये बाकी नंबर आ रही है 6 के ऊपर पार्टी। इसकी भी क्वालिटी आप देखें, गुलाबी चीज़ें, ठीक है। ये 6 नंबर पे आ रही है, बड़े साइज़ में, 8 महीने इसकी एज है, ठीक है। अब आपको मैं 7 नंबर दिखाता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा ना बन जाए।
और ये बाकी नंबर आ रही है 7 के ऊपर पार्टी। इसकी भी क्वालिटी देखिए, बड़े साइज़ में ये भी क्रॉस हुई है। आज आपको बिल्कुल मुनासिब प्राइस दिया, धमाकेदार ऑफर के साथ है, ठीक है। अब आपको मैं 8 नंबर दिखाता हूँ, चेक। और ये माशाल्लाह नंबर आ रही है 8 के ऊपर पट। ये राजनपुर मोनी है और इसकी भी क्वालिटी और खूबसूरती है, चेक करें, बिल्कुल जायज़ और मुनासिब प्राइस दिए, ठीक है। अब आपको 9 नंबर दिखाता हूँ, बाकी जो भी पहले रब्ता करके इंशाल्लाह उससे देंगे, ठीक है। ये सेट आता ना, ये जल्दी सेल हो जाता है इस तरह का माशाल्लाह। और ये माशाल्लाह नंबर आ रहे 9 के ऊपर पट। इसकी भी क्वालिटी देखिए, अब्लॉक प्रिंट में बिल्कुल खूबसूरत। ये 20,000 वाली, ये भी आपको आज लाड़ बना के दिखा रहा हूँ, बिल्कुल मुनासिब और धमाकेदार ऑफर आप दोस्तों को दिए, ठीक है। अब आपको मैं जो है ना 10 नंबर दिखाता हूँ, फिर आपको एक साथ दिखाता हूँ, ठीक है। और ये बाकी 10 नंबर पट्टी अबलक और अमरासरी बीतल, ठीक है। बिल्कुल खूबसूरत बड़ी पट्टियाँ दिखा रहा हूँ, लेकिन छोटी भी आपको मिल जाए, लेकिन ये क्वालिटी आप देखिए, ये बड़े साइज़ में, ठीक है। अब आपको मैं एक साथ दिखाता हूँ, ठीक है। ये बाकी आप दोस्तों को मैं एक जगह पे दिखा देता हूँ माशाल्लाह। ये 2 बकरे और 8 पट्टे, ये अगर आपको सारी लाड़ती ना, ये आपको फाइनल प्राइस मिलेगी 1,65,000 रुपये की, ठीक है। रेट जो देना बिल्कुल जायज़ और मुनासिब है, ठीक है। मैं एक बार फिर भी मैं आपको चला के एक बार दिखा देता हूँ। तो बाकी वीडियो के एंड में आप दोस्तों को एक रिक्वेस्ट, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आपने खलील गुड फार्म को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, कमेंट भी करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना है, ठीक है। ये आप क्वालिटी चेक कर लें, बिल्कुल खूबसूरत और मुनासिब प्राइस दिए। घास वगैरह भी आपके सामने खिला रहे हैं, ठीक हो गया घाव तक। तो वीडियो को ये ख़त्म करते हैं। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।